आज हम बनाने जा रहे हैं पायोनियर का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं VSX-4800। ये पीस में क्या फॉल्ट है इसको हम पहले ठीक से समझेंगे। लेफ़्ट चैनल में डिस्टर्बिंग साउंड है, क्लियर आवाज़ नहीं है और काफ़ी कम है। चलिए इसको हम देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी है इसमें। सबसे पहले हम इसको पूरी तरीके से ओपन करेंगे और फिर साफ़ सफाई करेंगे। देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसको पूरी तरीके से उलट पुलट कर रखा है और इसके जितने भी प्लेट्स लगे हुए थे उन सभी को हमने निकाला है। एक एक पार्ट्स को चेक करेंगे। धूल मिट्टी काफ़ी ज़्यादा है इस सेक्शन में, इसको क्लीन करेंगे। और इसकी कंडीशन एक साइड से तो बहुत ही अच्छी है, एक साइड से बहुत ही ख़राब है। ये साइड से चकाचक एकदम ब्रांड न्यू और दूसरे साइड से। और आउटपुट सेक्शन के अंदर कुछ पार्ट्स को चेक करेंगे। ड्राइनेस है, उस ड्राइनेस पर भी ध्यान देंगे। यहाँ पर एक अभी किया गया है सोल्डर। बाकी भी सभी जगहों को हम चेक करेंगे। काफ़ी ड्राइनेस है। दोनों चैनल में अभी जो है आवाज़ एकदम क्लियर है। फॉल्ट क्या मिला है इसकी मैं चर्चा करूँ तो यहाँ पर लगने वाला एक ट्रांजिस्टर है जो कि लीकेज था। चर्चा करेंगे यहाँ पर आने वाले कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की जो कि आनी चाहिए। प्लस 55 और इसका जो बेस ड्राइव है प्लस 430 के आसपास 430। और सेकंड चैनल की हम बात करें तो सेकंड चैनल पे -55। इसके बेस ड्राइवर की हम बात करें तो इसके बेस ड्राइव पर है -0.565। सेम इक्वल इस तरफ भी है।
चलिए इसको हम फिट करेंगे और आगे इसको देखते हैं। कुछ तो भी इसके अंदर दिक्कत है जो अजीबोगरीब है। अभी अभी हमने दोनों ही स्पीकर में आवाज़ चेक किया था, हमने संगीत सुनी थी। ध्यान दीजिए। अजीब बात क्या है उस पर ध्यान दीजिए। इसका जो है बेस ड्राइव बिल्कुल सही है, जितना आना चाहिए उतना है। आप देख सकते हैं -0.400। नहीं, इसके ड्राइव में दिक्कत हुई है, तभी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। यहाँ प्लस आना चाहिए। क्या दिक्कत हुई है ज़रा इसको हम समझेंगे। क्या कुछ ड्राइनेस है इसमें अभी भी। दिक्कत कहाँ पर थी? दिक्कत थी जितने भी ड्राइवर सेक्शन में ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, जो दिखते तो हैं कि बिल्कुल ही सही है, लेकिन वो सही नहीं थे। उसमें ड्राइनेस जैसी समस्या थी। सभी को हमने रीसोल्डर किया है। सराउंड और सेंटर स्पीकर के आउटपुट सेक्शन का जो पीसीबी है, हमने उसको निकाल रखा है। ये उल्टे पोजीशन में लगा हुआ था, तो हमें ऊपर ऊपर से कुछ ठीक ठीक पता नहीं चल रहा था। हमने इसको निकाला है। क्या दिक्कत है इस पर ध्यान दीजिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने पीसीबी को क्लीन किया है और जितने भी पार्ट्स खराब थे उन्हें रिप्लेस किया है। फिट कर दिया है हमने सराउंड और सेंटर आउटपुट सेक्शन पीसीबी को। सप्लाई पर ध्यान देंगे हम। सेंटर स्पीकर आउटपुट सेक्शन के ड्राइव में सप्लाई सम डिफरेंट है थोड़ा। एक मिनट।
0.444 -454। ध्यान रखें ये सराउंड सेक्शन का है, और जो दूसरा है वो है सेंटर +1.13 -1.07। कलेक्टर सप्लाई की बात करें तो 22 वोल्ट है। चलिए अब हम इसको फिट करेंगे, मधुर संगीत का आनंद लेंगे। ऑल चैनल वर्किंग गुड, एवरीथिंग वर्किंग गुड। फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है उन तक पहुंचाएंगे।